गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग। मैं राघवेंद्र पांडे, बड़ा बिजनेस इंडिपेंडेंट बिजनेस कंसल्टेंट यानी कि आईबीसी मैं बता रहा हूं आपको। और ये हमारी टीम, कुछ लोग खड़े हैं जो बताना चाह रहे हैं कि आपको ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा। पर ये डिफरेंट जगहों से हैं, डिफरेंट लोग हैं, तो ये डिफरेंट तरीके से आपको बताने वाले भी हैं कि ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा। ये हमारे भाई साहब हैं वेस्ट बंगाल से। सर आप क्या कहना चाहेंगे? এমন মৌকার পাবে না দুবারা, এতে এ মৌকা যাবে হাত থেকে ফাঁকা। করে নিন আইবিসি জয়েন। समझ रहे हैं आप? ध्यान दीजिएगा। ये देखिए हमारे भोजपुरी में बताने वाले हैं आपको। जी बताएं नीरज जी। ये मौका फिर दोबारा नहीं मिलेगा तुम्हें। ये मौका दोबारा नहीं मिलेगा, ये तो हिंदी में बोल गए, भोजपुरी जानते ही नहीं है। ऐसा मौका था कि कब्बो नहीं मिली, कब्बो नहीं मिली, कब्बो नहीं मिली, तो आज ही ज्वाइन करा। आज ज्वाइन करा मतलब 31 को ही ज्वाइन करने के लिए कह रहे हैं। ये कह रहे हैं लेट मत करिए वरना नुकसान होगा आपका। ये भाई साहब बोलने वाले हैं। यही तो ना मौका कब्बो ना मिली आपका, तो जल्द ही ज्वाइन करें, आज ही ज्वाइन करें और अब IBC, ज्वाइन अब महीने करें। ज्वाइन करें। बहुत सही। ये देखिए हमारे बताने वाले हैं, किस लैंग्वेज में आप जानते हैं सर? अरबी में बोलेंगे, हिंदी में बोलेंगे, सब अरे बहुत बढ़िया। तो पहले आप अरबी में बोलेंगे। तानी मर्रा माफी बस वादा आहिद वाहिद अलियम बादिन बादिन माफी सुगुल अलियम सुगुल। समझ रहे हैं आप? तो आप लोग ये जानिए, ये हमारे बताने वाले हैं किसमें, झारखंड से हैं सर। लैंग्वेज जो भी होगा बताएंगे। ये मौका तो के दोबारा कहियो नहीं मिलता। जल्दी ज्वाइन कर और आइजे ज्वाइन कर, तबे कर फायदा उठा पारबे तो। समझ रहे हैं? ये सारे लोग ये कह रहे हैं कि समय की एक कीमत होती है और इस समय की कीमत को समझना होगा। आज ही डिसीजन लेना होगा। आज है 31 मार्च। ज्वाइन करना चाहिए इनको। क्या क्या ज्वाइन करना चाहिए? जी हाँ, ज्वाइन आईबीसी। क्या करना चाहिए? ज्वाइन आईबीसी। कैरियर को दिशा देने के लिए, अपनी जिंदगी को एक नया मुकाम देने के लिए, जो आप महीनों से, दिन से, हफ्ते से, हमें लगता है 6 महीने, साल भर से आप इंक्वायरी करते आ रहे हैं और डिसीजन नहीं ले पाए, ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा। आज ही क्या करना चाहिए? ज्वाइन आईबीसी। ये सब बता रहे हैं एक ही चीज, क्या करना चाहिए? जी हाँ, तो अभी ज्वाइन करें और इनसे संपर्क करें, पूछें, जानें और कि कैसे आप ज्वाइन आईबीसी करके आईबीसी को ज्वाइन करके अपने करियर को, अपनी ज़िंदगी को एक नई दिशा और दशा दे सकते हैं। मिलते हैं आपसे आईबीसी ज्वाइन करने के बाद। आईबीसी ज्वाइन करने के बाद। थैंक यू सो मच।